एंड देख सकते हैं ये नया पौधा है और रंगीनी भाटा बोलते हैं इसका। छोटा छोटा फल आता है, देख सकते हैं, देख कांटा जैसा है। खांसी में इसको खाया जाता है, मेरे नानी लोग खाई है। यही वाला प्लांट है फ्रेंड, और झाड़ी जैसा होता है, बैगन का जैसा फल होता है इसका। तो इस टाइप का फल आता है फ्रेंड, और इस तरह का पौधा है, देख सकते हैं। इसमें अभी फूल बहुत सारा आ रहा है और खांसी में लोग खाते हैं इसको, भुंजिया जैसा भूंज के। और थोड़ा सा तितरस लगता है, फिर भी लोग खाते हैं इसको, खांसी ना हो। अभी बहुत सारा फ्रूट लगा हुआ, ढेर सारा लगा हुआ है, और पका हुआ भी देख सकते हैं, इधर पका हुआ भी है। हम लोग इसको ना खंदा बंदा भी खेलते हैं। हाँ, और यही है रंगीनी भाटा।